नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश। आज यह वीडियो में हम ये महिंद्रा की मराजो गाड़ी है, इसकी जो है इंजन से खटखटाने की आवाज आ रही थी जब गाड़ी चलती थी। तो जो कस्टमर है उन्होंने किसी और जो है गैरेज में लेकर गए और वहाँ पर जो मैकेनिक थे उनका कहना था कि जो आवाज आ रही है जिसके कारण आपको जो है इंजन खुलवाना पड़ेगा, मतलब इंजन का काम बता रहे थे। तो कस्टमर ने वहाँ अपना इंटरेस्ट न दिखा करके शहडोल गैरेज वर्कशॉप यहाँ अनूपपुर में लेकर आए हैं। तो अब जो है गाड़ी जो है खुल चुकी है और जो पता चल चुका है कि जो बैरिंग होती है, जो वजह थी जो एसी का जो एसी कंप्रेसर जो बैरिंग है ये वाला, ये जो है टूट गया था, इसका छल वगैरह सब गिर गया था, जिस कारण से जिस वजह से आवाज जो है आ रही थी। अब जो है इसको बदल देंगे तो जो आवाज है वो अब नहीं आएगी, क्योंकि जो मैकेनिक होते हैं गैरेज में आप जानते ही हैं कि वो ऐसे गाड़ियों का काम कर चुके होते हैं, तो उनको पूरा एक्सपीरियंस हो गया होता है कि ये जो वजह है, ये प्रॉब्लम है, उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। तो जो सोल्यूशन का पता चल चुका है, जो बैरिंग है ये खराब हो गई थी, अब इसको बदलेंगे। उसके जगह में ये वाला जो नई बैरिंग है इसको लगा देंगे। तो जो आवाज आ रही थी इंजन से खटखटाने की खिटाने की अब जो है नहीं आएगी। तो गाड़ी जो है खुल चुकी है, अब जो है पुराना बैरिंग खोल के निकाल लिए हैं और ये अब नई वाली बैरिंग को इसको अब लगाएंगे। हमारे साथ बने रहें। ये ऐसे इसको बैरिंग है, इसको ऐसे फिट कर देते हैं करके लगा कर 4 बोर्ड से जो है कंप्रेसर जो है टाइट रहता है। ये बोर्ड दो बार देखिए साबुन डाल रहा है देखिए। एसी कंप्रेसर वाला जो 4 बोर्ड थे उस अब चारों बोर्ड कस चुके हैं। अब ये सामने वाला एसी वाला जो कंप्रेसर है इसको लगा लें। एसी कंप्रेसर का कवर आप लगा रहे हैं, सेट कर रहे हैं इसको, जो ऊपर लगा होता है बैरिंग के। चल भैया अब ये हो रहा है टाइट। वो कवर लगाने के बाद बैरिंग कवर, अब ये जो है फाइन बेल्ट लगा रहे हैं ऐसे। ये फंसा दिए फाइन बेल्ट में, अब इसको चढ़ा देंगे फाइन बेल्ट को। फाइन बेल्ट जो उतर जाता है बड़ा मुश्किल से चढ़ता है, इसको बड़ी जुगाड़ से चढ़ाना पड़ता है, तभी इसको फाइन बेल्ट चढ़ा रहे हैं। फाइन बेल्ट पूरी तरह चढ़ चुका है, गाड़ी स्टार्ट दिख रही है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है, फाइन बेल्ट भी ठीक काम कर रहा है। बोल्ट जो है तभी है। ये अब टायर जो है पूरा काम बैरिंग काम कंप्लीट हो चुका है, अब टायर लगा रहे हैं, फिट कर रहे हैं। अब हो गया है मराजो गाड़ी की टायर कंप्लीट टाइट हो गया है। जाएंगे टेस्ट ड्राइव पे, देखेंगे कि जो आवाज आ रही थी इंजन से खड़खड़ाने की खिटाने की वो आवाज आ रही है कि नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, हमने जो है टेस्ट ड्राइव करके पूरा देख लिया है। जो इंजन से आवाज खिटाने की आवाज आ रही थी वो अब बिल्कुल नहीं आ रही है, मतलब जो बैरिंग था वही प्रॉब्लम था। तो जो इंजन का जो समस्या बता रहे थे कि इंजन खोलना पड़ेगा, वो बिल्कुल नहीं खोलना पड़ा। वो बैरिंग जो था वो टूट गया था, डैमेज पूरा हो गया था, उसको बदल दिया गया है। अब जो है गाड़ी से जो आवाज आ रही थी इंजन से वो बिल्कुल नहीं आ रही है। तो मतलब जो प्रॉब्लम था वो बैरिंग ही था। तो दोस्तों जो इंजन से मराजो गाड़ी की इंजन से जो आवाज़ आ रहा था, मराजो गाड़ी है वो खिटाने की आवाज़ आ रही थी, तो जो बैरिंग था वो डैमेज हो चुका था, जो छल्ला लगा होता है वो निकल गया था। तो यही प्रॉब्लम था बैरिंग की। जो एक और गैरेज बात काफ़ी लगा कि गाड़ी को बता रहे थे इंजन खोलना पड़ेगा, वो बिल्कुल नहीं खोलना पड़ा। ये जो बैरिंग था वो हमने बदल दिया, मतलब बैरिंग चेंज कर दिया है। तो अब गाड़ी जो है आपने टेस्ट ड्राइव करके आपको दिखाया, जो अब जो है बिल्कुल नहीं आ रहा है आवाज़। तो आपका गाड़ी भी अगर खिटाने की आवाज़ आती है तो आप बैरिंग को जाकर चेंज करा सकते हैं, बदलवा सकते हैं, चेंज करवा दीजिए तो आवाज़ आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो आई होप यू गाइस वेरी एंजॉयिंग इन दिस वीडियो। आपको सोल्यूशन पता चल गया होगा अगर गाड़ी से इंजन से जो है खिटाने की आवाज़ आती है। तो यह वीडियो आपको पसंद आए प्लीज़ वीडियो लाइक करना। अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। हम इस चैनल पर ऐसे डेली वीडियो लेकर आते रहते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय।
हाँ, तो ये शहडोल गैरेज वर्क शॉप है। यहाँ पर जो कस्टमर बैठे हुए हैं, इन्होंने अपनी गाड़ी का काम जो है करवाया है। बढ़िया काम हुआ, हमने टेस्ट करवाए। हाँ। बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, मतलब काम से संतुष्ट हैं आप? काम से संतुष्ट हैं, काम में हमें कोई वो नहीं है। इनके जैसा दुकानदार मोटर मैकेनिक मेरे को देखने में आज तक नहीं मिले। मेरी 65 है। अच्छा, बहुत संतुष्ट है मतलब आप लोगों के काम से? बहुत